नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर वीके सिंह और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आदित्य होम्यो हब। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में हिचकी की 5 बेहतरीन होम्योपैथिक दवा के बारे में जानेंगे। आपको किसी भी तरह का हिचकी हो, यदि आपको ये लक्षण जो संबंधित दवा से है अगर उनसे मैच करता है तो आप इन दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं और वह हिचकी की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। हमारी पहली दवा है एमोनम्यूर 30 पावर की दवा। यदि आपको बहुत तकलीफ देने वाला हिचकी है और हिचकी के समय आपके कलेजे में दर्द होता है तो उसमें आप एमोनम्यूर 30 पावर की दवा को एक एक बूंद सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम आप इसे ले सकते हैं। और इसके साथ साथ जिनसेंग मदर टिंचर को आप 5-5 बूंद सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। हमारी दूसरी दवा है एमिलेनम नाइट्रोसम। इसका मदर टिंचर है और 200 पावर की दवा है। इसका कंडीशन ये होता है कि आपको बहुत ही भयानक हिचकी है, इतनी ज़बरदस्त हिचकी है कि वह किसी भी दवा से ठीक नहीं हो रहा है। तो वैसी कंडीशन में आप एमिलेनम मदर टिंचर को एक रुई पर जो है उस मदर टिंचर को गिरा करके उस व्यक्ति को सूंघाइए। हर 10-10 मिनट पर उसको सूंघाते रहिए और एमिलेनम नाइट्रोसम 200 पावर की दवा को एक एक बूंद उसको हर 10-10 मिनट पर दीजिए। मात्र थोड़े ही देर में हिचकी का आना बंद हो जाएगा। उसके बाद आप उसे मदर टिंचर को उसी तरह से एक बार सुबह और एक बार शाम को सूंघाइए और 200 पावर की दवा को एक एक बूंद सुबह शाम दीजिए। यह समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दोस्तों, हमारी तीसरी दवा है नक्स वोमिका। यदि आपने बहुत ज़्यादा खाया पिया हो और आपको अनपच हो गया, खट्टी डकारें आने लगी और उस समय आपको हिचकी लगातार आना शुरू हो गया, उसकी वजह से हिचकी आना शुरू हो गया, तो वैसी कंडीशन में नक्स वोमिका अच्छा काम करता है। इसका एक कंडीशन और भी है कि ठंडा पानी पीते ही हिचकी आना और भी बढ़ जाता है। तो वैसी कंडीशन में नक्स वोमिका बेहतर काम करता है। आप इसे एक एक बूंद सुबह शाम दे सकते हैं और इस समस्या को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। हमारी अगली दवा है रेटानिया। इसका कंडीशन ये है कि यदि आपको जोरों की हिचकी आती है और जोर का हिचकी आने पर रेटानिया उसमें अच्छा काम करता है। आप इसे 200 पावर की दवा को एक एक बूंद सुबह शाम ले सकते हैं यदि आपको हिचकी जोर से आ रहा हो। इसके साथ साथ आप चाहें तो जिनसेंग मदर टिंचर को 5-5 बूंद सुबह शाम ले सकते हैं। दोस्तों, हमारी पांचवी दवा है साइक्यूटा 200 पावर की दवा। यदि आपको जोरों की हिचकी तो आती ही है लेकिन लगातार हिचकी आती है, यानी हिचकी जब एक बार आना शुरू हो गया तो वो ठीक जल्दी नहीं होता है, वह लगातार आते रहता है। बीच बीच में कभी कभी थोड़ा सा कम हुआ, पुनः फिर बढ़ जाता है और ऐसा हिचकी एक बार आने पर लगातार 5-7 दिनों तक आता रहता है। तो कभी भी आपको ऐसा लगे कि जोर का हिचकी आता हो और लगातार आता हो
कभी थोड़ा बहुत ठीक हुआ, अन्यथा नहीं भी ठीक होता है और लगातार कई दिनों तक यह हमेशा बना रहता है, तो उसमें साइक्यूटा 200 पावर की दवा बेहतर काम करता है। आप उसे एक एक बूंद सुबह शाम लीजिए और इसके साथ साथ जिनसेंग मदर टीचर को आप 5-5 बूंद सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम आप इस्तेमाल कीजिए और ये समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो ये रहे हिचकी के कुछ बेहतरीन होम्योपैथिक दवा, जो यदि आपके लक्षण उससे संबंधित दिखाई देते हैं तो आप इनका इस्तेमाल कीजिए और इस समस्या को हमेशा के लिए ठीक कीजिए। यदि जानकारी अच्छी लगी हो और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें। और किसी रोग से संबंधित जानकारियाँ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं या मेरे दिए गए नंबरों पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।